2 हफ्ते हफ्ते से ज़्यादा खांसी होने पर क्या होता है? बता दूँ कि 2 हफ्ते से ज़्यादा खांसी रहने पर हो जाएँ सतर्क, क्योंकि दरअसल सांस लेने में दिक्कत महसूस होना, भूख खत्म हो जाना, हर वक्त थकान महसूस होना, सांस लेते वक्त घरघराहट की आवाज़ आना आदि, इसे लंग्स कैंसर के कॉमन लक्षण में से एक है। लेकिन खांसी यानी हर वक्त खांसना भी लंग्स कैंसर का एक संकेत हो सकता है, लिहाजा अपनी खांसी को नज़रअंदाज न करें।